तो दोस्तों आप लोगों को बहुत ज़्यादा ये कमेंट आ रहा है कि सर ये बताइए कि हम फनी साउंड इफेक्ट कहाँ से डाउनलोड करें और कैसे करें। हालांकि मैं इस टॉपिक पे पहले भी वीडियो बना रखा हूँ, ठीक है, लेकिन अभी जो हमारे चैनल्स के साथ नए सब्सक्राइबर जुड़े हैं वो वीडियो उनको नहीं मिल पा रहे हैं। तो इतना ज़्यादा कमेंट आने की वजह से मैंने सोचा कि चलो भाई फिर से एक बार वीडियो बना देता हूँ, ठीक है, कि फनी साउंड इफेक्ट कहाँ से डाउनलोड करना है और कैसे डाउनलोड करना है। और दोस्तों मैं फनी साउंड इफेक्ट जहाँ से डाउनलोड करने के लिए मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। अगर आप वहां से डाउनलोड करते हैं तो आपके वीडियो पर कोई भी कॉपीराइट वगैरह नहीं आएगा। यानी कि वो जो फनी साउंड इफेक्ट है मैं जहां से डाउनलोड करने के लिए आप लोगों को बताने वाला हूं वो बिल्कुल का बिल्कुल जो है 100% कॉपीराइट फ्री है, ठीक है। तो आप आराम से डाउनलोड करके अपने वीडियो में यूज कर सकते हो। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे पहली बार हो तो प्लीज हमारे चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे बगल में अपना स्क्रीन रिकॉर्डिंग है जो ऑन कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैं अपना बगल में स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर देता हूं ताकि मैं आप लोगों को डिटेल में समझा पाऊं कि कैसे डाउनलोड करना है, ठीक है। अब यहाँ पे गूगल में जाना है, गूगल में जाने के बाद यहाँ पे देखिए माय इंस्टेंट साउंड इफेक्ट आपको सर्च करना है, ठीक है। देखिए यहाँ पे माय इंस्टेंट साउंड इफेक्ट, तो यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। सर्च कर लेने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए वो वेबसाइट आ जाएगा, सिंपली इस पे क्लिक कर देना है। क्लिक कर लेने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए पूरा का पूरा जितना भी मतलब कि फनी मीम्स वगैरह है ऑडियो में होगा, यहाँ पे वीडियो में नहीं मिलेगा, सिर्फ ऑडियो में मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे मीम्स फनी साउंड इफेक्ट यहाँ पे बहुत ज्यादा मिल जाएगा, आप लोगों को यहाँ पे देख पा रहे हैं। देखो A few moments later. तो यहाँ पे हर तरीके के आपको फनी साउंड इफेक्ट यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। अगर आपको कैटेगरी बाय डाउनलोड करना है तो सिंपली यहाँ पे 3 लाइन पे ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे देखिए कैटेगरीज आपको देखने को मिल जाएगा। तो कैटेगरीज पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे बहुत सारे कैटेगरीज मिल जाता है। तो यहाँ पे एनिमल एंड मंगा, गेम्स, मीम्स, मूवी, म्यूजिक, पॉलिटिक्स, प्रैंक, यहाँ पे बहुत सारा है। तो चलिए मैं यहाँ पे रिएक्शन पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे देखता हूँ। तो यहाँ पे बहुत सारा साउंड इफेक्ट है। तो यहाँ पे हर तरीके के आपको फनी साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाएगा, ठीक है। अब मैं फिर से 3 लाइन पे क्लिक करूंगा और यहाँ पे कैटेगरीज में जाऊंगा। अब मैं यहाँ पे मूवी पे क्लिक करता हूँ, ठीक है। मूवी पे क्लिक करने के बाद तो यहाँ पे देखिए बहुत सारा यहाँ पे देखने को मिल रहा है। डाउनलोड कैसे करना वो भी बताऊंगा, वीडियो में एंड तक जरूर देखिएगा और वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक जरूर करना आप लोग, ठीक है। फिर से मैं कैटेगरी पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे कैटेगरीज पे जाता हूँ और यहाँ पे मीम्स पे क्लिक करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए बहुत सारे मीम्स भी देखने को मिल जाए। यहाँ पे हर तरीके का आपको मिले, जैसे कि ये टेक्नोलॉजिया वाला है। अब मान लीजिए कि मुझे इसको डाउनलोड करना है, ठीक है। इसको डाउनलोड करना है तो यहाँ पे देखिए क्या करना है, यहाँ पे देखिए टेक्नोलॉजिया पे यहाँ पे टेक्स्ट पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों नीचे की तरफ आना है और यहाँ पे डाउनलोड MP3 पे क्लिक कर देना है, ठीक है, कुछ इस तरीके से। तो ये हमारा जो है हमारे गैलरी में हमारे फोन में आ चुका है, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ से फनी साउंड इफेक्ट को इजीली डाउनलोड करके अपने वीडियो में यूज कर सकते हो, उससे कोई भी कॉपीराइट क्लेम वगैरह नहीं आएगा। बाकी अगर आपको ये वीडियो देखने के बाद कुछ भी डाउट रह गया हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना, नहीं तो आप इंस्टाग्राम में मुझे फॉलो करके मैसेज वगैरह कर सकते हो, मैं उसका रिप्लाई आप लोगों को जरूर दूंगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।